अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकात। अज का सारा जो मौजू है वो है हिचकी। तिब्बी ना आंदा है फवाक। असां सराके जी कुछ देंदे से हिचकी जैसे बंदे को शुरू थी वेंदी है बड़ी परेशानी का सबब थी वेंदे, बड़ी परेशानी थी है। पानी बड़ी मुश्किल नाल बंदा पी सकता है, खाना बड़ी मुश्किल नाल खा सकता है, गुफ्तगू अच्छे अंदाज की नहीं कर सकता, बड़ी बेचैनी की कैफियत गुजरना पौंदा है। दरअसल मैदे दे विच जिहले बलगम का इस्तेमाल थी वञे, मैदे विच बलगम की मिकदार वध वञे तो वल ये मर्ज़ थी है। या जिहले मैदे के अंदर रिहा का इस्तेमाल थी वञे, रिही वजूद मैदे ते सारी भरीज वञे तो इंसान को हिचकी शुरू थी है। बाज़ दफ़ा फम मैदे दे विच दर्द या वरम थी वञे, मैदे के मुँह के उत्ते जिहले वरम थी वेंदी है तो वल इंसान को हिचकी शुरू थी वेंदी है। तेज़ गर्म चीज़ां खाण नाल भी थी वेंदी है और तेज़ ठंडिया चीज़ां खाण नाल भी थी वेंदी है। बाज़ दफ़ा कोई खराशदार चीज़ खाण नाल, कोई जहरीली चीज़ खाण नाल भी हिचकी शुरू थी है। हिचकी का इलाज ये है कि बंदा मरीज़ को उल्टी करवावे। जड़ी भी रतूबत या जड़ी भी रिही या जे चीज़ भी मैदे अंदर फंस के रुक के सबब बननी पे ई मर्ज़ का उनको बजरिया कह खारे करवा रही था उन्हें। जिले वो चीज़ खारे थी वेंदे हिचकी ऑटोमेटिक रुक वेंदी है। या मैदे की इसलाह करके दी वञे, मैदे की दुरुस्ती करके दी वञे, या इहो जी चीज़ां जिन्हें फम मैदे के वरम को तहलील करें वो इस्तेमाल करो तो हिचकी जी है रुक वेंदी है। देसी जड़े टोटके हैं या देसी तरीका इलाज हैं बिल्कुल आसान, जड़े घर के अंदर भी चीज़ां मौजूद होंगे जिन्हों को इस्तेमाल करने हिचकी का इलाज थी सकता है, या बाजार भी आसानी नाल दस्तियाब हैं उन्होंने इस्तेमाल नाल हिचकी का इलाज मुमकिन है। मिसाल के तौर पर सत पुदीना बाजार जो आसानी नाल मिल वेंदा है। ये एक रत्ती थोड़े जे गोड़े लपेट के बंदे को निकलवा दो पानी नाल तो हिचकी रोक वेंदी है। या इनको कहीं टाफी अंदर लपेट के एक रत्ती जीती सत पुदीना टाफी अंदर लपेट के पानी नाल पिला दो, पानी नाल खवा दो, हिचकी रोक वेंदी है। इवें ही कलवंजी जी है, कलवंजी बाजार जो आसानी नाल मिल वेंदी है। कलवंजी बरीक पीस गिनो, 1 ग्राम जीती थोड़े जे मक्खन लाते मरीज़ को खवाओ, हिचकी रोक वेंदी है। इवें ही अगर तुसां सत पुदीना, सत जवैन ते काफूर ये 3 चीज़ें को हाँ वजन मिला के रख गिनो तो ये अमृत धारा बन वेंदा है। अमृत धारा थोड़ी जी बरीक पीसी हुई चीनी दे 4-5 कतरे मिला के मरीज़ को खवा दो तो हिचकी रोक वेंदी है। इवें ही छोटी इलायची ते वड्डी इलायची आसानी नाल घर भी मौजूद होंदे, बाजार मिल वेंदे। ये बराबर वजन खेन के अद्धे तोले जीती यानी 6 मासे जीती छोटी इलायची हो, 6 मासे जीती वड्डी इलायची हो। इन्हां को तुसां 1 कप पानी के अंदर उबालो, जिले खूब उबल वजे इनको छान के हल्का जहा मीठा पिला के मिला के नीम गरम मरीज़ को पिलाओ, हिचकी दे नाल रोक वेंदी है। इवें ही मगज़ बादाम है, काली मिर्च है, बराबर वजन यानी कि 4-5 दाने होने पे काली मिर्च दे, 4-5 दाने बादाम दे होने पे ते थोड़ी जी शक्कर हो, इनको घोट गिनो, जिले अच्छी तरह रगड़ी वने इनको भी पानी नाल खवाओ तो यह हिचकी का बेहतरीन इलाज है। इवें पुदीना है, सब्ज़ पुदीना है या खुश्क पुदीना है, इनका कहवा बना के भी मरीज़ को पिलावन नाल हिचकी की जी सूरत है वो ठीक होंगी, हिचकी का आराम आ वेंदा। इवें ही सिरका अंगूरी घर के अंदर मौजूद होंगे, बाजार जो आसानी मिल वेंदा। सिरका अंगूरी अगर 1 घोट बंदा पिलावे चा मरीज़ को वक्फे वक्फे नाल तो 3-4 घोट पीवन नाल सिरका अंगूरी के इस्तेमाल नाल हिचकी रोक वेंदी है। मुश्किल इलाज भी है तो फौरी इलाज भी है। अर्क मको है, अर्क पुदीना है, अर्क जवैन है, अर्क सौंफ है, अर्क सोया है, अर्क ज़ीरा है। ये सारिया चीज़ों को अगर मिला के बंदा एक बड़ी सारी बोतल भर के रख ना, ये सवेरे दोपहर शाम रात सुमन वेले अगर आधा कप पीवे तो हिचकी का फौरी भी इलाज है। तो मुस्तकिल मैदे दे जेडे मसाइल हैं उन्होंने को ठीक करके मैदे जल्द मैदा ठीक थी वेंदे हिचकी ऑटोमेटिक रोक वेंदी है। वैसे भी अगर बंदा इस्तेमाल करेंदा रहे नुस्खा जेडे असां अर्क दसन, अर्क पुदीना, अर्क जवैन, अर्क सौंफ, अर्क सोया, अर्क ज़ीरा, अर्क मको, अगर इन्हों को मिला के अगर सवेरे शाम बंदा खाने के बाद पींदा रहे तो मैदा बिल्कुल ठीक रहंदे, निज़ाम हज़म ज़बरदस्त रहंदे, रीह का अखराज भी नहीं थींदा, कब्ज़ भी नहीं थींदी, जिगर के अफ़आल भी ठीक थी वेंदा। तो जो सारा मौजू है असल हिचकी जी है हिचकी इनका जोड़ा इलाज है वह भी बेहतरीन है।
तुसां इन आसान और घरेलू टोटके और आसान चीज़ां जड़े बाजार मिल इन ला तुसां हिचकी दा इलाज करो, इंशाअल्लाह तक बड़ा अफाका थेसी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।